भाई साहब ये ट्रक किधर लेके जा रहे हैं? ओह नो, स्नो साफ़ करने निकला था ये ट्रक और खंबे को ही उड़ा दिया। स्नो में ड्राइविंग करते हुए आपकी गाड़ी स्किड हो सकती है जैसे कि आप देख रहे हैं, लेकिन पीछे वाली गाड़ी की अक्लमंदी ये थी कि उसने फासला रखा हुआ था जिसकी वजह से बचत हो गई। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो मैं आपको बताती चलूँ कि लास्ट नाइट ओंटारियो कनाडा में स्नो स्टॉर्म की वार्निंग थी और ये रात के 9 बजे का टाइम है। अभी स्नो स्टार्ट ही हुई है, 15 मिनट हुए होंगे, लेकिन आप देख सकते हैं यहाँ पर हर तरफ आपको स्नो ही स्नो नज़र आ रही है। गाड़ी से मैंने कुछ निकालना था तो मैंने सोचा अभी निकाल लेती हूँ, क्योंकि सुबह तक तो पता नहीं हालात कैसे होंगे। वार्निंग में था कि तकरीबन 50 सेंटीमीटर तक यहाँ पर स्नो हो सकती है 24 घंटे में। तो जो हालात नज़र आ रहे हैं इससे तो लग रहा है कि 50 सेंटीमीटर स्नो हो ही जाएगी कल तक। अभी मैं आपको रात का ही मंज़र दिखा रही हूँ, हमारे घर के सामने का जो एरिया है यहाँ पर। और जैसे ही कनाडा में स्नो स्टार्ट होती है, स्नो रिमूवल ट्रक यहाँ पर आपको हर जगह पर नज़र आने स्टार्ट हो जाते हैं। सबसे पहले हमें ये एक ट्रक नज़र आया जो फुटपाथ को क्लीन करेगा। उसके बाद आप देखेंगे बहुत सी जगहों पर रोड भी क्लीन हो रहा होगा। बार बार रोड को क्लीन किया जाएगा ताकि किसी किस्म का कोई एक्सीडेंट ना हो सके। लेकिन इसके बावजूद यहाँ पर स्नो इतनी ज़्यादा हो रही है कि आपको यहाँ पर गाड़ियाँ स्किड होती भी नज़र आएंगी और एक ट्रक तो आपको ऐसा भी नज़र आएगा जो सामने वाले खंबे में जाके लगेगा और खंबा बिल्कुल टूट जाएगा। और उसके बाद वहाँ पर क्या होगा वो भी हम आगे देखेंगे। अभी तो फ़िलहाल स्नो बहुत ज़्यादा ज़ोरों शोर से हो रही है, आप देख रहे हैं। अभी विजिबिलिटी भी बहुत कम हो गई है। ये रात के 12 बजे का टाइम है और अगर इस तरह की वार्निंग हो तो काइंडली आप अपने घरों में रहें, बाहर मत निकलें। बहुत ज़रूरी काम हो तो बाहर निकलें, क्योंकि इस तरह के स्नो स्टॉर्म में बहुत ज़्यादा विजिबिलिटी कम हो जाती है। आपको कुछ नज़र नहीं आता, सामने वाली गाड़ी नज़र नहीं आती। और रात को तो जैसा कि सबको पता ही है, रात की ड्राइविंग काफ़ी मुश्किल होती है और इस तरह के मौसम में तो ड्राइविंग और ज़्यादा मुश्किल हो जाती है। लेकिन वार्निंग के बावजूद यहाँ पर आप देखेंगे कि गाड़ियों का आना जाना नहीं रुका। गाड़ियाँ मुसलसल आ जा रही हैं, लोग अपने कामों में रात के इस पहर भी बिज़ी हैं। तो मैं यही कहूँगी कि अपने घरों में सेफ़ रहें। और अब देखें कैसे ये बर्फ़ का तूफ़ान आ रहा है। बहुत ही यहाँ से बैठ के तो बहुत खूबसूरत मंज़र लग रहा है, लेकिन जो लोग ड्राइविंग कर रहे हैं उनके लिए इस टाइम पे ड्राइविंग करना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। ये अर्ली मॉर्निंग का टाइम है, तकरीबन 5 बजे हैं और रोड पे रश बहुत ज़्यादा हो गया है। इसके साथ साथ एक शख्स पैदल भी जा रहा है। इसका मतलब है इस तरह के मौसम में भी काम की कोई छुट्टी नहीं होती यहाँ पर। यकीनन ये शख्स किसी अपने काम के लिए जा रहा होगा और उसके साथ साथ आप देख रहे हैं गाड़ियों का कितना ज़्यादा रश हो गया है। हाँ जी, तो रात गुज़र गई और सुबह का टाइम है, लोगों का रश है। रात को ऐसा कुछ नहीं हुआ कि कोई गाड़ी स्किड होती नज़र आई हो, किसी गाड़ी का एक्सीडेंट खुदा ना खास्ता होता नज़र आया हो। लेकिन जैसे ही सुबह का टाइम हुआ है, रोड पे गाड़ियों का रश ज़्यादा हो गया है। तो अब आपको बहुत ज़्यादा इस तरह की चीज़ें नज़र आएंगी, जैसा कि अब आप देख रहे हैं वाइट गाड़ी यहाँ पर आई है और बर्फ़ में इस गाड़ी का एक टायर फंस गया है। अब देखते हैं ये क्या करते हैं, लोग इसकी हेल्प करते हैं या नहीं करते, क्या होता है।
चलें देखते हैं।